अगर आपको बार बार सर्दी आती है, खांसी आती है, आपके शरीर में कफ बढ़ा हुआ है, तो इसके लिए एक आयुर्वेदिक काढ़ा जो आप घर पे भी बना सकते हो। इसके लिए क्या करना है, 1 कप पानी लेना है, उसमें थोड़ा सा दालचीनी का टुकड़ा डालना है, लवंग डालना है, काली मिर्च डालनी है, अदरक डालना है, तुलसी के पत्ते डालना है और थोड़ी सी हल्दी और थोड़ा सा गुड़ मिलाकर इसको अच्छे से बॉईल करना है। इसको तब तक बॉईल करना है ये जब तक आधा कप ना बच जाए। इसको अच्छे से फिल्टर कर आपको इसे रोज़ाना सुबह खाली पेट गरम गरम लेना चाहिए।